विशाळगड घटनेतील पीडितांना संपूर्ण नुकसान भरपाई द्या जमियत उलमाय हिंदची जिल्हाधिकारी यांच्याकडे मागणी कोल्हापूर जिल्ह्यातील विशाळगड हिंसाचार घटनेमधील आरोपींना कडक शासन व्हावे तसेच पीडितांना संपूर्ण नुकसान भरपाई देण्यात यावी अशी मागणी आज सव्वीस जुलै रोजी दुपारी तीन वाजता बुलढाणा जिल्हा जमियत उलमाय हिंदच्या वतीने जिल्हाधिकारी यांच्यामार्फत महामहीम राज्यपाल यांना दिलेल्या निवेदनात करण्यात आली आहे काही दिवसापूर्वी कोल्हापूर जिल्ह्यातील विशाळगड किल्ल्याजवळील गजापूरमध्ये संतप्त जमावाने मुस्लिम वस्तीवर भ्याड हल्ला केला मस्जिद दर्गा घर दुकाने आणि वाहनांची तोडफोड केली भरपावसात झालेल्या या हल्ल्यामुळे मुस्लिम महिला व लहान मुलांना आपला जीव वाचवण्यासाठी बाहेर पडावे लागले हल्लेखोरांनी घर व दुकानातील साहित्यांची पूर्णपणे तोडफोड केली यात कोट्यावधी रुपयांचे नुकसान झाले आहे या घटनेमुळे गजापूर येथील मुस्लिम समाज भीतीच्या वातावरणात जगत आहे पीडितांना शासनाने शंभर टक्के नुकसान भरपाई द्यावी या घटनेला जबाबदार असलेल्या पोलीस अधिकाऱ्यावर निलंबनाची कारवाई करण्यात यावी राज्यातील कायदा व सुव्यवस्था अबाधित ठेवण्यात अपयशी ठरलेल्या गृहमंत्र्यांनी राजीनामा द्यावा तसेच जातीयवादी हल्लेखोरावर कडक कारवाई करण्यात यावी अशी मागणी जमियत उलमाय हिंदचे बुलढ़ाना जिला अध्यक्ष हाफिज शेख खलील उल्लाह नेतृत्व जिला प्रशासना निवेदन करी व सदस्य उपस्थित होते आज हम यहाँ पर कलेक्टर ऑफिस में इसलिए आए हैं कि विशालगढ़ के अंदर जो मस्जिद के ऊपर आतंकवादियों ने हमला किया और नाजायज तरीके से वहाँ पर कुरान शरीफ की बेहती की और जानाजों को भी जलाया कुरान शरीफ को जलाया मस्जिद की तोड़फोड़ की गुम्बरों की तोड़फोड़ की मस्जिद के महराब को तोड़ा और वहाँ पर जितने दुकानदार थे जितनी दुकानें थी मकानात थे उन सबको मकानात को भी तहस नहस किया और वहाँ के सामान उनके लूट लिए और सामान खराब किए बारिश के दिनों के अंदर में वो लोग बेचारे मासूम बच्चे औरतें सब बेघर हो गई ये सब ये जो हुआ है तो ये हमारे महाराष्ट्र के अंदर में एक का, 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 काला बदनीमा दाव है इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ है महाराष्ट्र की तारीख में पहली मतलब ऐसा हुआ है कि किसी मस्जिद के अंदर में इस तरीके से हमला हुआ हम गुजारिश करते हैं कि गवर्नर साहब से कि ये जिन, जिन लोगों ने भी ये कार्रवाई की है जिन्होंने भी आतंक फैलाया है उन लोगों को सख्त से सख्त सजा दी जाए और खास तौर से पुलिस डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर हैं उनको जो है तो वहां से ट्रांसफर किया जाए उनको निलंबित किया जाए क्यों ताकि दोबारा ऐसे महाराष्ट्र के अंदर में ये ऐसी हरकतें होने ना पाए और ये ये मुल्क जो है तो मुल्क अमन व सलामती का मुल्क है यहाँ पर हर समाज हर मुल्क हर मजहब के लोग अच्छे से रहते हैं और इन लोगों के साथ में अगर ऐसा होता रहा तो ये गलत होगा इसलिए हमारी गुजारिश है कि गवर्नर साहब जो है तो ये इसके ऊपर में ध्यान दें और जो कसूरवार हैं उन लोगों को सख्त से सख्त सजा दी जाए